हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर हमारे चैनल में स्वागत है आपका। इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर कोई माइक्रोटेक इन्वर्टर आता है और आपके पास उसका जैक जला हुआ मिलता है तो उसके बारे में सलूशन बता रहा हूं मैं। बहुत सारे लोग नए लोग सोचते हैं कि अब जैक जल गया तो हमारे ये किट को चेंज करना पड़ेगा या फिर किट बदलना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है कि हमारी सक्सेस ना हो। ये देखिए, यहाँ पर जैक जला हुआ है। तो सबसे पहले उन जैक के सारे पिनों को आप निकाल लें। उसके बाद उनको पिनों को अच्छी तरह से काट कर अच्छी तरह से आप उसे रगड़ कर साफ़ कर ले। देखिए, इस सब में जैक लगा में कार्बन लगा हुआ है, तो आप उन्हें काट ले और काट कर अच्छी तरह से साफ़ कर ले ताकि उसमें कार्बन ना लगे रहे। और उसके बाद जब आप अच्छी तरह से उसे साफ़ कर लेते हैं तो एक एक करके आप बारी बारी से उसके जगह पर आप आराम से लगाएं ताकि आप आसानी से उसे सोल्ड कर सकें। और वो पिन जैक की जहाँ जहाँ जिस जगह पर लगा हुआ है, देखिए हम दिखा रहा हूँ, उस तरह आप तेज़ी से काटते जाइए और आप अच्छी तरह से साफ़ कर ले, क्योंकि यहाँ पर अब आपको रांगा लगाना है। तो जब तक अच्छी तरह से उसके कार्बन साफ़ नहीं करेंगे तो उसमें आपकी सोल्डिंग नहीं हो पाएगी। तो आप अच्छी तरह से पेस्ट और रांगा लगाकर अच्छी तरह से सोल्डिंग कर दे और जिस जिस पॉइंट पर आपका हुआ है उस पॉइंट पर आप उसे काट कर अच्छी तरह से जॉइंट कर ले। और जॉइंट करने के बाद जब आपकी अच्छी तरह से जॉइंट हो जाएगी तो आप तेज़ी से उसे अच्छी तरह आप उन्हें जॉइंट कर लें। और जॉइंट करने के बाद आप इस पर वर्क करेंगे या फिर इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये अच्छी तरह से बिल्कुल उसी तरह काम करेगा जिस तरह जैक जल गया था उस वक्त। तो आप इस पर अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लें जैसे मैंने इस वीडियो में दिखाया है। और सोल्डिंग करने के बाद आप थोड़ी सी ये देखिएगा वहाँ पर दोस्तों कि बहुत सारे लोग सोल्डिंग करते हैं तो पेस्ट की मात्रा छोड़ देते हैं। इससे आपकी पीसीबी शॉर्ट करने का डर रहता है, क्योंकि यहाँ पर निगेटिव एसी इनपुट और आउटपुट साथ में ओवरलोड के लिए जो फीडबैक पल्स दी जाती है फ्यूज से, वो तीनों चारों होती है यहाँ पर। तो इसलिए यहाँ पर नेगेटिव भी है और पॉजिटिव भी है, आउटपुट भी है। तब आसानी से कीजिए और अच्छी तरह से साफ से पेंटिंग सोल्डिंग कीजिए। उसके बाद इस बोर्ड में अच्छी तरह से नेगेटिव कस कर, और जब आप नेगेटिव कस लेते हैं तो आप अच्छी तरह से नेगेटिव कस के और फिर हीट सिंक के तारों को कस के सारे जैक को सेम टू सेम वैसे कस लीजिए। और कस के उसके बाद इसमें आप करंट दे दीजिए, जैसे मैंने अब आगे वीडियो में अभी थोड़ा सा वीडियो में दिखाऊंगा। तो आप देखिएगा कि आपका 100% ओके बिल्कुल उसी तरह काम करेगा जैसे न्यू में काम करता था। तो ये जैक जलने के लिए सबसे अच्छा सलूशन है, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जैक को साफ़ करके दूसरे पिन लगा देते हैं, फिर वो तुरंत बहुत जल्द ही जल जाती है और साथ में पीसीबी को भी जला देती है। तो आप वैसा ना करें, वैसे करने से बहुत जल्द ही पीसीबी जल जाएगी या फिर आपका बुक कार्ड जल जाएगा। तो फिर कार्ड जलने के से फिर उसके बाद आपको कार्ड चेंज करना ही पड़ेगा। तो ये सलूशन से आप अच्छी तरह से बना सकते हैं और आपका कार्ड का भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो जब ये सारे कनेक्शन को आप अच्छी तरह से कर लेंगे तो आप देखेंगे कि थोड़ी सी प्रॉब्लम है न्यू टेक्नीशियन के लिए, क्योंकि वो ये नहीं जानते कि अगर ट्रैक जल जाए तो क्या होगा, अगर कनेक्टर जल जाए तो क्या होगा। और इस दौरान वो काफ़ी परेशान होते हैं और कभी कभी तो बोर्ड बदल देते हैं। तो इतनी छोटी छोटी फॉल्ट के लिए आपको बोर्ड नहीं बदलना चाहिए। आप ये भी वो भी आपको ओरिजिनल मदरबोर्ड है और ये बहुत पुरानी मॉडल है और ये बोर्ड बहुत अच्छी तरह से सक्सेस है। लगभग 10 से 12 वर्षों से ये बिल्कुल सही काम कर रहा है और ये करता है। बस थोड़ी सी इसमें सावधानी बरतनी होती है कि जब आप जैक जोड़ें तो एकदम सीधा जोड़ें। उसके बाद हम उसको बैटरी में कनेक्ट कर देते हैं और बैटरी में कनेक्ट करने के बाद
हम इसकी आउटपुट और चार्जिंग देख लेंगे। अगर आउटपुट और चार्जिंग बिल्कुल 100% ओके है, साथ में इन्वर्टर के साथ में कोई परेशानी नहीं है, तो आप इसको आराम। इसके बाद देखिए, ये देखिए इसका आउटपुट दे रहा है और आप देख रहे हैं कि आउटपुट और चार्जिंग आपकी लाइट पर। और ये देखिए आउटपुट के साथ ही हमने एम्पियर उठाया, यानी कि एक बल्ब और 2 बल्ब, तो आपकी आउटपुट। उसके बाद हम इसे मेंस में जोड़ देते हैं, तो मेंस में हम इसकी चार्जिंग देख लेंगे। उसके बाद ये हमारा क्लियर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मेंस में भी चार्जिंग कर रही है। ये थोड़ी कम एम्पियर से चार्ज करती है, लगभग 10 से 12 एम्पियर की। तो आप इसकी मेंस और चार्जिंग देखने के बाद आप इसे ओके कर दीजिए। अगर आपका 100% ओके है तो कोई दिक्कत नहीं। दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही, फिर देखेंगे हम अगले वीडियो में। तो धन्यवाद।